अस्सलाम वालेकुम नाजरीन उम्मीद करते हैं सब खैरियत से होंगे। तो नाजरीन, आज हम आपके पास अलाइड कंपनी की मेटल बॉडी में वाशिंग मशीन लेके आए हैं। तो कंपनी ने ये न्यू मॉडल इंट्रोड्यूस करवाया है। AWM 313 इसका मॉडल है। अलाइड कंपनी की रजिस्टर्ड मशीन है और बहुत खूबसूरत कलर कॉम्बिनेशन बनाया कंपनी ने, ब्लैक और ग्रे कलर के साथ। और नाजरीन, इसका आपको इनसाइड चेक करवा देते हैं। बहुत ही गहरा टॉप इसका कंपनी ने बनाया है और इसकी आप चादर भी चेक कर सकते हैं। बहुत मज़बूत कंपनी ने ये मशीन बनाई है और इसका जो टॉप है वो भी नॉन मैग्नेट है। और अगर आपको ये मशीन चाहिए तो आप उसामा इलेक्ट्रॉनिक्स के प्लेटफॉर्म पर तशरीफ़ ला सकते हैं और मशीन आपको बहुत ही मुनासिब रेट पर मिलेगी, प्योर कॉपर मोटर के साथ। अलाइड कंपनी की वाशिंग मशीन।